छत्रपति शिवाजी महाराज के बड़े बेटे छत्रपति संभाजी महाराज के ऊपर एक फिल्म आ रही है 14 फरवरी को, जिसका नाम है छावा। छत्रपति संभाजी महाराज एक अद्वितीय वीरता के उदाहरण। इनके बारे में कहा जाता है कि इन्होंने टोटल 210 युद्ध लड़े और सारे में इन्होंने विजय प्राप्त। इनके वीरता और पराक्रम से परेशान होकर औरंगजेब ने कसम खाई थी कि जब तक औरंगजेब इनकी हत्या नहीं करा देता वो कीमोन्स नहीं पहनेगा अपने सर पर। बहुत कम उम्र में संभाजी राजे राजनीति और युद्ध नीति में कौशलता प्राप्त की थी। एक बहुत बड़ा उदाहरण अगर वीरता की मैं बताऊं तो गुरिल्ला वॉरफेयर टैक्टिक्स से इन्होंने एक युद्ध करा जिस शहर का नाम था बुरहानपुर। ये शहर मुगलों के अधीन हुआ करता था और इनके युद्ध और कौशल नीति के दौरान इन्होंने इस तरीके से वो स्ट्रैटेजी बनाई जिससे रातों रात उन्होंने मुगलों को पराजित किया और उस जगह से उन्हें खदेड़ भगाया। इतिहास के पन्नों की एक बहुत बड़ी दुश्मनी भी दर्ज है जिसमें संभाजी और औरंगजेब का नाम लिया जाता है। इसका एक बहुत बड़ा कारण था औरंगजेब के चौथे बेटे अकबर, जिसको उन्होंने शरण दिया था तब जब उन्होंने अपने पिता के ही खिलाफ जाकर विद्रोह और बगावत किया था। इसी बगावत के बाद सन 1687 में मराठा फौजी और मुगलों के बीच बहुत बड़ा युद्ध हुआ। इस युद्ध में मराठा जीत तो गए लेकिन अपने स्थान से दूसरी जगह पे युद्ध होने के कारण वो बहुत कमजोर भी हो गए थे और इसी युद्ध में हमारे मराठा सेनापति हम्बीबराव, जो कि संभाजी महाराज के बहुत विश्वास पात्र भी कहलाते थे, उनका निधन हुआ। वो शहीद हुए, वीर गति को प्राप्त हुए। इसी युद्ध के बाद छत्रपति संभाजी महाराज पे जासूसी प्रारंभ कर दी गई और इनके खिलाफ षड्यंत्र स्टार्ट हो गया। इस जासूसी और षड्यंत्र के बाद औरंगजेब ने संभाजी को उनके ही परिवार के गुप्तचरों के द्वारा या उन्हीं के परिवार के सदस्यों के द्वारा धोखे से उन्हें पकड़ा। बहुत सारी यातनाएं दी, बहुत सारा दर्द दिया, बहुत सारी तकलीफें दी और इसके बाद वो तारीख 11 मार्च 1689 को औरंगजेब ने उनके शरीर के टुकड़े टुकड़े करके हत्या कर दी। इसी व्याख्यान के दौरान औरंगजेब ने ये बात कहा था कि अगर मेरे चारों बेटों में से एक भी तुम्हारे जैसा होता तो सारा हिंदुस्तान कब का मुगल सल्तनत में समा चुका होता। पराधीन किसी की न हो, कायम तेरा ये स्वाभिमान रहे। प्रण लिया लाज बचाने का, व्यर्थ ना मेरा कभी ये बलिदान रहे। फले फूले कोना कोना तेरा, हरे भरे तेरे खेत खलियान रहे। ओ माटी तू सबकी मात धरे।